Today's topic is important, newspaper of modern India. This topic is important from various examination point of view, and directly if a question is asked from modern India, this is a very easy topic to be covered, and this through 2 to 4 minutes video can easily allow you to score a very good score in various competitive examination. So first newspaper was Bengal Gazette. It was started in 1780. It was a weekly which was started by James Augustus Hickey. He was an Irishman. Second newspaper was Indian Gazette. 1787 Calcutta mein start hua tha, and Henry Louis Vivian Derozio, a very famous personality of history, is associated with Indian Gazette. And next is Bengal Gazette 1818 jo Harish Chandra Ray ka tha. What was difference between this was that it was the first Bengal newspaper. So Bengal Gazette of Augustus Hickey, James Augustus Hickey, was weekly, and Bengal Gazette 1818 Calcutta, first Bengal newspaper, was a daily newspaper started by Harish Chandra Ray. Next newspaper was Sambad Kaumudi in 1821 mein. It was a weekly in Bengali. Here what is important is that the language in which the newspaper or the journal was started, and whether it was a daily newspaper or a weekly newspaper or a monthly magazine. So any of the examination board which is conducting any exam can easily vary this particular data, be it it can be a weekly or daily or fortnightly, or this words needs can be changed easily. So you need to remember that. So Sambad Kaumudi 1821 and Mirat ul Akbar 1822, these were started in Calcutta by Raja Ram Mohan Roy, and Mirat ul Akbar was the first general in Persian. Next was Bang Datta, a weekly. It was a weekly newspaper started in 1822, Calcutta, in four languages: English, Bengali, Persian, Hindi. You need to remember this language, that Bang Datta was started in English, Bengali, Persian, Hindi, with the help of Rajaram Mohan Roy and Dwarkanath Tagore and other of those their associates of Rajaram Mohan Roy. So the important point about Bang Datta was it was started in four languages. As of now, you cannot easily rote memorize all those things, but you need to remember some unique points about the particular newspaper. For example, Mirat ul Akbar was first general in Persian, so you can easily remember it. Similarly, Bang Datta ke bare mein ek special baat ye hai ki ye char language, in English, Bengali, Persian, Hindi, so charo language mein publish hota tha, so that's why it is important. And these are the areas where which are unique and can be asked and easily remembered also. East India, jo daily newspaper tha, it was also started by Henry Louis Vivian Derozio. Henry Louis Vivian Derozio was associated with Young Bengal Movement also, and the Indian Gazette we have seen was also related to Henry Louis Vivian Derozio. Bombay Times, it was started from 1861 to 1838, and Bombay mein the Times of India ke naam se bhi jana jata hai. Foundation laid by Robert Knight, started by Thomas Burnett. To Bombay Times, which was started in 1830, and from 1861 it was called as the Times of India. So foundation of Times of India was led by Robert Knight and started by Thomas Burnett as Bombay Times. So it is important because the Times of India, still it is published till the present date. So any of the examination board can ask this question. Rast Guftar in 1851 was a Gujarati fortnightly which was published by Dadabhai Naroji. It is also a very important newspaper because Dadabhai Naroji was a very renowned figure during Indian National Movement. So Rast Guftar 18 which was published in 1851 was started by Dadabhai Naroji, and the Gujarati, it's a Gujarati fortnightly, and you have to remember that also. Hindu Patriot was started in 1853 in Calcutta by Girish Chandra Ghosh. Later Harish Chandra Mukherjee became owner and editor of it. So Hindu Patriot was started by Girish Chandra Ghosh, and the names associated with Hindu Patriot is Girish Chandra Ghosh and Harish Chandra Mukherjee. Next was Som Prakash, 1858 Calcutta mein start hua tha. Dwarkanath Vidya Bhushan ne se start kiya tha, and the speciality about Som Prakash was it was the first Bengali political paper. So it was purely based on political agendas and all those stuffs during that time. So this was the speciality about Som Prakasha. Indian Mirror was started by Devendranath Tagore.
इट वॉज द फर्स्ट इंडियन डेली पेपर इन इंग्लिश, तो इंग्लिश में पब्लिश होने वाला जो डेली फर्स्ट इंडियन डेली पेपर इन इंग्लिश वो स्टार्टेड बाय देवेंद्र नाथ टैगोर, नेम वॉज इंडियन मिरर, स्टार्टेड इन अर्ली 1862 इन कैलकाता। बंगाली एंड अमृत अमृता 1862 में कैलकाता में, अमृत बाजार पत्रिका वॉज कैलकाता में 1862 में स्टार्ट हुए थे, एंड दे वर द वर्नैकुलर पेपर, बिकॉज वर्नैकुलर पेपर्स इसलिए बोला जाता है उन्हें क्योंकि दे वर इन द लोकल लैंग्वेजेस। सो बंगाली वॉज स्टार्टेड बाई गिरीश चंद्र घोष एंड बाद में एस एन बैनर्जी ने 1879 में उसे टेक ओवर कर लिया था। दिस आर नॉट इम्पॉर्टेंट कि किसने टेक ओवर कर लिया था, बट द नेम्स एसोसिएटेड विद दिस न्यूज़ पेपर बंगाली अमृत बाजार पत्रिका आर इम्पॉर्टेंट, दैट इज गिरीश चंद्र घोष एंड एस एन बैनर्जी। नेशनल पेपर 1865 देवेंद्र नाथ टैगोर कैलकाता। मद्रास मेल 1868 मद्रास फर्स्ट इवनिंग पेपर इन इंडिया। नाउ एज यू कैन सी दैट फर्स्ट इवनिंग पेपर ऑफ इंडिया इन इंडिया वॉज मद्रास मेल, सो इट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट बिकॉज इवनिंग में पब्लिश होने वाला फर्स्ट पेपर मद्रास मेल था, और साउथ वाले रीजन से जो पहला पेपर 1868 तक जो निकल के आया वो ये था, तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट बिकॉज अभी तक जो ऊपर अपन ने देखे थे जितने भी न्यूज़पेपर्स थे दे आर मेजरली फ्रॉम बंगाल एरिया, कैलकाता और नियर बाई एरिया और बॉम्बे, बट मद्रास मेल वॉज द फर्स्ट इवनिंग पेपर इन इंडिया एंड मेजरली इन 1868 इट वॉज द फर्स्ट रिप्रेजेंटेशन ऑफ साउथ इंडियन पेपर ऑल्सो। अमृत बाजार पत्रिका वेरी फेमस 1868 में जैसोर डिस्ट्रिक्ट बंगाली में था पहले, बाद में रातों रात वर्नेकुलर प्रेस एक्ट के पास होने के बाद इसे इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया गया था, एंड शशीर कुमार घोष एंड मोतीलाल घोष आर द इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ विच आर रिलेटेड टू दिस पेपर। दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पेपर अमृत बाजार पत्रिका, यू हैव टू रिमेंबर इट एंड इट इज़ आज इन मेनी ऑफ द एग्जामिनेशन ऑल्सो। नेक्स्ट इज़ बांग दर्शन इन बंगाली, इट वॉज इन बंगाली 1873 में कैलकाता, बकीम चंद्र चटर्जी ने इसे स्टार्ट किया था। इंडियन स्टेट्समैन 1875 कैलकाता में स्टार्ट हुआ था बाय रॉबर्ट नाइट। द हिंदू जो अभी भी पब्लिश होता है एंड मैनी ऑफ द सिविल सर्विस एस्पिरेंट एंड वेरियस एग्जामिनेशन एस्पिरेंट डू गो फॉर दिस पेपर, इट वॉज स्टार्टेड फ्रॉम 1878 मद्रास में स्टार्ट हुआ था एज अ वीकली, एंड जी एस अय्यर, वी राघवाचार्य एंड सुब्बा राव पंडित वॉज द फाउंडर ऑफ द हिंदू। सो यू हैव टू रिमेंबर दिस, इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ पेपर ड्यूरिंग द नेशनल मूवमेंट ऑल्सो एंड टिल डेट इट इज़ इम्पॉर्टेंट। ट्रिब्यून वॉज स्टार्टेड फ्रॉम लाहौर इन 1881 बाय दयाल सिंह मजीतिया, एंड केसरी एज यू ऑल नो इट वॉज अ मराठी डेली एंड 1881 में बॉम्बे में स्टार्ट हुआ था ये, एंड मराठा वॉज इंग्लिश वीकली। सो यू हैव टू रिमेंबर दैट केसरी वॉज मराठी डेली एंड मराठा वॉज इंग्लिश वीकली। इट वॉज स्टार्टेड बाय तिलक चिपलुंकर अगरकर, बिफोर तिलक अगरकर एंड प्रोफेसर केलकर वर द एडिटर्स रिस्पेक्टिवली। सो दीज आर द वेरियस नेम्स, वेरी इंपॉर्टेंट नेम्स एसोसिएटेड विद केसरी एंड मराठा, दैट इज तिलक चिपलुंकर अगरकर, एंड तिलक से पहले अगरकर और प्रोफेसर केलकर इसे एडिट करते थे। अगरकर जो थे वो केसरी को एडिट करते थे एंड मराठा को प्रोफेसर केलकर एडिट करते थे। सो स्वदेश मित्रम मद्रास, जो कि सेम जी एस अय्यर जिसने हिंदू निकाला है वही उन्होंने स्वदेश मित्रम भी स्टार्ट किया था, तमिल में था वो। परिदशक 1886 में बिपिन चंद्र पाल ने इसे पब्लिश किया था। युगांतर 1906 बंगाल में। नाउ अभी जो कुछ पेपर्स अपन देखेंगे, युगांतर हुआ, संध्या हुआ, काल हुआ, दीज आर सम न्यूज़पेपर विच वर रिलेटेड टू द रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़, द रिवोल्यूशनरी फेज विच वॉज स्टार्टेड। सो कुछ ये पेपर हैं जो उससे, और यूजुअली एग्ज़ाम्स में यही पूछे जाते हैं नॉर्मली देखा जाए तो, क्योंकि उस समय जो भी यूथ को मोटिवेट करने के लिए जो न्यूज़पेपर आते थे, जो रिवोल्यूशनरी आइडियाज़ को करते थे, क्योंकि मॉडरेट्स उस समय तक अपनी पूरी तरीके से कन्विंस नहीं कर पा रहे थे यूथ को, तो युगांतर और ऐसे जो कुछ न्यूज़पेपर थे जो रिवोल्यूशनरी न्यूज़पेपर थे उनका बहुत योगदान था। युगांतर 1906 में बंगाल विच वॉज स्टार्टेड बाय बरिंद्र कुमार घोष एंड भूपेंद्र नाथ दत्त। संध्या 1906 में बंगाल में ही स्टार्ट हुआ था। ब्रह्मा बंधब उपाध्याय एंड काल वॉज स्टार्टेड वॉज सो काल वॉज स्टार्टेड इन महाराष्ट्र इन 1906। सो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पॉइंट हियर इज दैट मेजरली आप बहुत सारे न्यूज़पेपर देखेंगे जो बंगाल से स्टार्ट हो, बट यू हैव टू रिमेंबर दोज ऑल्सो जो बाहर बंगाल से बाहर से, जैसे काल 1906 में महाराष्ट्र से हुए, एंड इट्स अ न्यूज़पेपर विच वॉज स्टार्टेड बाय वेरियस रिवोल्यूशनरीज, द नेम इज़ नॉट स्पेसिफाइड हियर,
बट यू यू हैव टू रिमेंबर दिस मच दैट कार्ल वॉज फ्रॉम महाराष्ट्र. इंडियन सोशियोलॉजिस्ट लंदन में स्टार्ट हुआ था, श्याम जी कृष्ण वर्मा. वंदे मातरम पेरिस मैडम बीका जी कामन ने स्टार्ट किया था. तलवार बर्लिन में स्टार्ट हुआ था, वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय ने किया था. फ्री हिंदुस्तान वैनकोवर तारकनाथ दास ने, और गदर सैन फ्रांसिस्को गदर पार्टी ने स्टार्ट किया था. रेशवा बिफोर 1908 वॉज स्टार्टेड बाय अजीत सिंह, वॉज द अंकल ऑफ भगत सिंह. सो दीज आर द पेपर विच आर लाइक इंडियन सोशियोलॉजिस्ट इन लंडन, वंदे मातरम. दीज आर द न्यूज़पेपर विच आर स्टार्टेड इन द फॉरेन कंट्रीज, बी इट यूएसए और जर्मनी और अदर कंट्रीज, वेयर दिस रिवोल्यूशनरी वॉज टेकिंग द रिवोल्यूशन टू द नेक्स्ट लेवल आउट ऑफ इंडिया. बॉम्बे क्रॉनिकल वॉज स्टार्टेड इन 1813 बाय फिरोज शाह मेहता, एंड द एडिटर ऑफ बॉम्बे क्रॉनिकल्स वॉज बी जी हॉर्नीमैन, वॉज एन इंग्लिश मैन. द हिंदुस्तान टाइम्स 1920 दिल्ली में स्टार्ट हुआ था, फाउंडेड बाई के एम पानीकर एज पार्ट ऑफ द अकाली दल मूवमेंट. सो अकाली दल मूवमेंट के पार्ट में एज उसे यूज़ किया गया था, और उस समय 1920 में ये स्टार्ट हुआ था. मिलाप उर्दू डेली 1923 में लाहौर, फाउंडेड बाई एम के चंद. लीडर वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर, मदन मोहन मालवीय ने इसे वो वॉज द फाउंडर ऑफ इट. इंग्लिश में पब्लिश होता था ये. कीर्ति 1926 में पंजाब संतोष सिंह ने किया था. बहिष्कृत भारत 1927, मराठी फोर्टनाइटली बी आर अम्बेडकर, ए वेरी इंपॉर्टेंट वन. कुड़ी अरसू तमिल में हुआ था 1910 में, ई वी रामस्वामी नेकर ने किया था, पेरियार जिसे बोलते हैं, एंड इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर एंड जनरली आज्ड इज. बहिष्कृत भारत एंड कुड़ी अरासू आर जनरली आज इन द वेरियस एग्जामिनेशन. क्रांति 1927 में महाराष्ट्र में एसएस मिराजकर, के एन जोगलकर, एस वी घाटे ने किया था. लंगल गनाबी 1927 में बंगाल में हुआ था स्टार्ट. गोपू चक्रवर्ती एंड धरानी गोस्वामी ने किया था. बंदी जीवन अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर विच वॉज स्टार्टेड इन बंगाल बाय सचिंद्रनाथ सन्याल. एंड नेशनल हेराल्ड डेली 1938 में स्टार्ट हुआ था, जवाहरलाल नेहरू. सो दीज आर सम वेरियस इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स. एज एफ नाउ इट इज़ नॉट, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू रोट मेमोराइज इट, बट सम स्पेशलिटी अबाउट सम न्यूज़पेपर विल हेल्प यू टू एलिमिनेट द ऑप्शन इन द एग्जामिनेशन एंड परफॉर्म वेल. थैंक यू.